हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल एग्जाम 365 में। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। आगे बढ़ने से पहले जो मित्र हमारे चैनल पे नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, जिससे आगे आने वाले सारे वीडियो और अपडेट आपको प्राप्त होती रहे। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने ROARO 2017 कि जो टाइपिंग का टेस्ट होना है उसका एडमिट कार्ड जारी कर दिया है। जिन भी विद्यार्थियों के टाइपिंग टेस्ट हैं वो अपना एडमिट कार्ड उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की वेबसाइट से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और सारे विद्यार्थियों को जिनके टाइपिंग टेस्ट है हमारी तरफ से बहुत ढेर सारी अग्रिम शुभकामनाएं। उम्मीद है आपको ये न्यूज़ ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको हमारी न्यूज़ पसंद आती है तो आगे और सारी अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद मित्रों।